हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल गार्डन ऑफ पेट्स में। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 5 बजट फ्रेंडली डॉग ब्रीड्स दैट अवेलेबल इन इंडिया। तो बिना देरी करे हुए लेट्स स्टार्ट। तो जो हमारा फर्स्ट डॉग आता है वो आता है लैब्राडोर डॉग। तो आपने इस डॉग के बारे में बहुत कुछ सुना होगा कि ये बहुत ज़्यादा लॉयल डॉग्स होते हैं जो इंडिया में अवेलेबल हैं। और ये एग्रेसिव डॉग्स तो बिल्कुल भी नहीं होते। आपने बहुत सारी कहानियाँ सुनी होंगी लैब्राडोर की लॉयलिटी के बारे में। और इनकी लाइफ स्पेन होती है 10 to 14 ईयर्स। और ये ब्लैक और वाइट कलर में हमारे इंडिया में अवेलेबल है। और आपको ये इजीली 5000 से 7000 रुपीज़ के बीच में किसी भी पेट शॉप में मिल जाएंगे। तो ये बहुत अच्छे वॉच डॉग भी माने जाते हैं। तो आते हैं अपने अगले डॉग की तरफ। जो हमारा अगला डॉग आता है वो आता है इंडियन स्पिट्स। जैसा कि आपको इनके नाम से ही पता लगता है कि ये इंडिया से बिलोंग करते हैं। और ये सिर्फ बहुत थोड़े से एग्रेसिव हो सकते हैं। और आपको इनको छोटे होते से ही ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। अगर आप इसे छोटे होते ही ट्रेनिंग दें तो ये बहुत अच्छे डॉग माने जाएंगे। और ये भी लैब्राडोर की तरह इंडिया में अवेलेबल है। और ये वाइट कलर में इंडिया में अवेलेबल है। और इनकी भी लाइफ स्पेन 10 to 14 ईयर्स के बीच में होती है। तो आप इनको इंडिया में इजीली 2000 से लेकर 8000 के बीच में परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको ठीक से ट्रेनिंग दें तो ये गार्ड डॉग्स के मामले में भी बहुत अच्छे डॉग्स बन सकते हैं। तो अगला हमारा डॉग आता है वो आता है डॉबरमैन। तो ये भी बहुत ज़्यादा लॉयल डॉग्स होते हैं। ये थोड़े से एग्रेसिव हो सकते हैं और इनको भी आपको इनके बचपन में ही ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। और अगर आप इनको ट्रेनिंग देते हैं तो ये आपके छोटे से बच्चों के साथ भी बहुत अच्छी तरीके से रह सकते हैं। तो बात कर लेते हैं इनकी लाइफ स्पेन की। तो ये 10 to 13 ईयर्स होती है। तो ये नॉर्मल डॉग से थोड़े से ज़्यादा लंबे डॉग्स होते हैं। और ये आपके घर में इजीली रह सकते हैं। तो अगर आपका बजट थोड़ा सा हाई है तो आप इनको इजीली परचेज़ कर सकते हैं। तो ये थोड़े से महंगे डॉग्स होते हैं। तो ये 13,000 से 15,000 की रेंज में कोई भी इंडिया में परचेज़ कर सकता है। तो ये डॉग हमारे इंडिया में ब्लैक और ब्राउन कलर्स में अवेलेबल होते हैं। तो बात कर लेते हैं हमारे अगले डॉग की। हमारा अगला डॉग है पग डॉग। और इस पग डॉग के बारे में तो हर कोई जानता ही होगा। तो मैं इसके बारे में क्या बताऊं। ये भी बहुत ज़्यादा लॉयल होते हैं। तो जैसे कि आप रोज़ रोज़ सुनते होंगे कि डॉग्स के काटने की खबर बहुत आती है कि डॉग्स ने 2 लोगों को काट लिया, डॉग्स ने 3 लोगों को काट लिया ऐसे। लेकिन ये जो पग डॉग की ब्रीड होती है ये बहुत कम काटते हैं या फिर कभी कभी काटते ही नहीं हैं। मैंने तो आज तक कभी भी इनके काटने की खबर कभी भी नहीं सुनी है। तो बात आती है इनकी लाइफ स्पेन की। तो मैं आपको बता दूं इनकी लाइफ स्पेन 12 ईयर्स to 15 ईयर्स तक होती है। और कोई भी इंडिया में इनको 6000 to 12,000 के बीच में परचेज़ कर सकता है। तो जो हमारा अगला डॉग आता है वो आता है जर्मन शेफर्ड। तो ये एग्रेसिव डॉग से बिलोंग करते हैं। और अगर आप इनको बचपन में ट्रेनिंग दें तो ये काटना भी बंद कर देंगे। और ये एग्रेसिव डॉग से बिल्कुल अच्छे डॉग बन जाएंगे अगर आप इनको बचपन में ही ट्रेनिंग दे दें। और ये ज़्यादातर एयरपोर्ट या फिर पुलिस में ज़्यादा देखने को मिलते हैं क्योंकि ये बहुत ही इंटेलिजेंट डॉग्स होते हैं। और ये उनकी सूंघने की शक्ति भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो अगर आपका बजट थोड़ा सा हाई है तो आप जर्मन शेफर्ड को 10,000 से लेकर 70,000 रुपीज़ की रेंज में बाय कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है इनकी क्वालिटी के ऊपर इनकी कितना प्राइस होगा। तो ये भी बहुत ज़्यादा लॉयल डॉग्स माने जाते हैं। और ये वक्त आने पर अपने मालिक के लिए अपनी जान भी दे सकते हैं। तो अब बात लेते हैं इनकी लाइफ स्पेन की। तो ये इनकी लाइफ स्पेन 9 ईयर्स to 13 ईयर्स के बीच में होती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय वीडियो। और मेरे इस गार्डन ऑफ पेट्स चैनल में आपको सभी तरीके के पेट्स की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी।
मिलते हैं अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, सत श्री अकाल।